Hello students, very good morning. All of you warmly welcome in this YouTube channel that has been planned to provide you classes from ML Convent Group of Schools. Students, we are doing a second chapter in prose from the book Hornbill. The chapter name that we are doing is We Are Not Afraid to Die If We Can All Be Together. By Gordon Cook and Alan East. Up to now you have got three videos in this chapter. It is the fourth and final video. So students, before we start, let us have a discussion on the recapitulation of the chapter. Students, up to now we have read that the narrator took the adventurous task of going round the world voyage like Captain James Cook, who had taken such a step 200 years ago. The narrator was very fond of adventures. The family spent 16 years in improving their skills on the sea. They used a boat named Wavewalker. They had it professionally built and spent sufficient time in testing it in the stormy sea. Fully satisfied with their preparations, they set their sail in July 1976 from Plymouth in England. The voyage went on peacefully up to Cape Town. The narrator took two more crewmen, Larry Wiesel, who was an American, and Herb Sizzler, who was a Swiss, on board. Further, we have read that the boat continued to sail on the roughest sea of the world. A strong wind started blowing. Even then, they continued their voyage for the next few weeks. On December 25, the boat was 3,500 kilometers east of Cape Town. The crew were very happy and cheerful. They celebrated Christmas and kept the spirit high. The crew took all the precautions, but the wind was very strong. Huge waves were rolling. Just then, a gigantic wave was seen. A tremendous explosion shook the boat. The captain was thrown into the sea, but he had a miraculous escape. The boat with its decks was smashed. Water started pouring into it. You know, the two crewmen those were appointed at Cape Town. They were ready to pump the water out. The captain inquired about the well-being of children. Meanwhile, he started working hard on the deck to make necessary repairs. The holes were repaired. Daughter Sue was badly injured in the storm. She was full of confidence. She took care not to upset the captain in any way. She exhibited extraordinary courage during the encounter with the stormy waves. The narrator further describes these 3 days being very crucial, very critical. There was a huge leak below the waterline. Reef frames of the boat were almost broken. It was an endless struggle of 36 hours on the sea. It became very difficult to set sail on the mast. Things were managed somehow, but the situation was not yet favorable. Further, it was decided that it was not possible for them to reach Australia with this bad condition of the Wavewalker. So the narrator calculated, and in calculation he found that from the point where they were, there were two small islands, and one of them was Isle Amsterdam,
which was a French scientific base. और नरेटर ने डिसाइड किया कि किसी भी तरीके से इन्हें इस आइल एम्स्टर्डम पे पहुंचना जरूरी है. अगर वो यहाँ नहीं पहुंच पाते तो फिर उनका सर्वाइवल पॉसिबल नहीं होगा. फिलहाल लगभग 2 दिनों के बाद उनको पहली बार दे गॉट देयर फर्स्ट मील इन 2 डेज बिकॉज ईच एंड एवरीथिंग इवन द एडिबल्स बट थ्रोन इन टू द डीप वाटर ऑफ द सी. सो दे कुड नॉट हैव एनीथिंग. सो एंड फाइनली द नरेटर वेंट इन टू द चिल्ड्रंस केबिन टू कंसोल देम एंड टू कंफर्ट देम. एंड जॉन आस्क्ड ओवर देयर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. It proved so significant that it was given the title of the chapter. You know, what did John ask last time we were at this point? John asked, "Daddy, are we going to die? Daddy, क्या हम लोग मरने वाले हैं?" तो नरेटर अब क्या बोले अपने बच्चे से कि हाँ बेटा हम मरने वाले हैं. नरेटर ने उसको ऐसे और किया कि नहीं हम लोग अपना बेस्ट एफर्ट कर रहे हैं, तुम्हें टेंशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है. लेकिन जॉन ने जो कहा वो तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी था. रियली एक 6 साल का बच्चा ऐसा भी बोल सकता है? इट वॉज रियली एक्स्ट्राऑर्डिनरी. पता है जॉन ने क्या कहा? जॉन ने कहा, बट डैडी वी आरंट अफ्रेड ऑफ डाइंग इफ वी कैन ऑल बी टुगेदर. हम सब मरने से नहीं डरते, बस हम सब साथ हों. यू एंड मम्मी, सू एंड आई. आप, मम्मी, सू और मैं, अगर हम सब साथ रहें तो हमें मरने से डर नहीं लगता. The title यही बन गई. It was decided to be kept used as the to be used as the title of the account. This title comes from the words of Jonathan, who was the son of the captain of the ship. It is most apt and suggestive, you know, as it brings out the spirit of courage and fortitude of the captain's family. ये जो टाइटल है, ये जो ये लाइंस हैं, ये कैप्टन की फैमिली की करेज और फोर्टिट्यूड को दिखाता है. जोनाथन और सू की ब्रेवरी कैप्टन को इंस्पायर करती है. इट इंस्पायर्स द कैप्टन टू फाइट द ऑड्स एंड कम आउट विक्टोरियस ऑफ द स्टॉर्मी वेटर्स. Jonathan's words in particular reveal that death does not discourage those who are willing to face it bravely. Jonathan ke jo words hain ye is baat ko reveal karte hain ki jo maut hoti hai na, maut un logon ko discourage nahi kar pati jinke andar jeene ki ichha bhayankar hai. जो ब्रेवली जिया चाहते हैं, नथिंग कैन काउ डाउन अ ब्रेव हार्ट. एक ब्रेव हार्ट को काउ डाउन करने का कोई ऑप्शन है ही नहीं किसी के पास. सो स्टूडेंट्स, लेट अस स्टार्ट टुडेज चैप्टर. ओपन योर बुक ऑन पेज नंबर 16. आई कुड फाइंड नो वर्ड्स विद द विच टू रिस्पॉन्ड. नरेटर के पास कोई वर्ड्स थे ही नहीं. ही वॉज स्पीचलेस. ही गॉट स्पीचलेस व्हाट टू रिस्पॉन्ड विथ. जोनाथन को किन वर्ड्स में वो रिस्पॉन्ड करे, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था, कोई वर्ड नहीं थे. बट आई लेफ्ट द चिल्ड्रंस केबिन. लेकिन नेटेड ने क्या किया, वो बच्चों की केबिन से निकला एंड डिटरमाइंड टू फाइंड द सी, फाइट द सी with everything I had.
उसने कहा कि whatever whatever resources he has, he will use everything. He will make a best use of whatever resources he has. और उसके माध्यम से वो अपनी लाइफ के अंतिम क्षण तक उस सीसे वेव से फाइट करेगा. टू प्रोटेक्ट द वीक एंड स्टारबोर्ड साइड आई डिसाइडेड टू हीप टू. सो जो है जो स्टारबोर्ड साइड जो एकदम कमजोर हो गया था उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ऑथर ने डिसाइड किया कि वो उसको हीप करेगा विद द अनडैमेज्ड पार्ट हल फेसिंग द अनकमिंग वेव्स. किससे? जो अनडैमेज्ड पार्ट है हल का जो कि आने वाली वेव्स को सामना कर रहा है. यूजिंग एन इम्पॉवरिस्ड सी एंकर ऑफ हेवी नायलॉन रोप. और किससे? जो हेवी नायलॉन रोप का जो के जो एंकर्स होते हैं यानी एंकर के जो एंकर में जो हेवी नायलॉन रोप होती है उससे जो है इम्प्रोवाइज करेगा सी को. And 222 लीटर प्लास्टिक बैरल्स ऑफ पैराफिन. और उनके पास दो जो है 22 लीटर के दो पैराफिन बैरल्स थे प्लास्टिक बैरल्स थे उनसे उसने कहा कि इसको यूज करेगा. दैट इवनिंग मैरी एंड आई सैट टुगेदर होल्डिंग हैंड्स एज द मोशन ऑफ द शिप ब्रॉट मोर एंड मोर वाटर इन थ्रू द ब्रोकन प्लैंक्स. उस शाम एंड दैट इन द इवनिंग ऑफ दैट डे आई एंड माई वाइफ मैरी वो बस सिटिंग टुगेदर होल्डिंग ईच वंस हैंड. क्योंकि अब हम लोग काफ़ी कुछ निराश हो गए थे. क्यों? क्योंकि जो सिप थी सिप में ब्रोकन प्लैंक से लगातार कंटिन्यूसली वाटर आ रहा था. वी बोथ फेल्ट द एंड वॉज वेरी डियर. अभी हम दोनों लोग फील कर रहे थे कि हम लोगों का जो अंत है वो नज़दीक है. बट वे वॉकर रोड आउट द स्टॉर्म एंड बाई द मॉर्निंग ऑफ जनवरी 6 विद द विंग रेजिंग आई ट्राई टू गेट रीडिंग ऑन द सेक्सटेंट. लेकिन ये तो था और वे वॉकर आगे बढ़ रही थी. 6 जनवरी की मॉर्निंग तक भर में थोड़ा सा हवा ईज हो गई. द विंड गॉट ईज्ड. आई ट्राई टू गेट अ रीडिंग ऑन द सेक्सटेंट. मैंने सेक्सटेंट पे रीडिंग पाने का प्रयास किया. आई बेंट बैक इन द चार्ट रूम. मैं चार्ट रूम में वापस गया. आई वर्कड ऑन विंड स्पीड्स और जो विंड की स्पीड्स हैं उनको उन पे वर्क किया. चेंजेस ऑफ कोर्स जो विंड अपना जो कोर्स चेंज करती है उस पर वर्क किया. ड्रिफ्ट करेंट ड्रिफ्ट को करेंट को और इस सब को कैलकुलेट करने के बाद आफ्टर कैलकुलेटिंग दीज ऑल थिंग्स आई ट्राइड टू फाइंड आउट आवर पोजिशन. हमारी पोजिशन क्या है इस समय. द बेस्ट आई कुड डिटरमाइन वॉज दैट वी वर समवेयर इन 150,000 किलोमीटर्स ऑफ द ओशियन लुकिंग फॉर अ 65 किलोमीटर वाइड आइलैंड. और जो सबसे बेस्ट इंफॉर्मेशन द बेस्ट इंफॉर्मेशन दैट आई कुड गेट इट वॉज दैट हम लोग 150,000 किलोमीटर फैले हुए इस ओशियन के बीच में हैं जो उस स्थान पे हैं जहां पे कुछ दूर पे आई मीन 65 किलोमीटर के आसपास एक आइलैंड है. व्हाइल आई वाज थिंकिंग सू मूविंग पेनफुली जॉइंड मी. जब मैं ये सब बातें सोच रहा था उस समय सू आई मीन सुजेन जो कि मेरी बेटी थी 7 साल की. आपको पता होगा याद लाना चाहता हूँ कि जब एक्सप्लोजन हुआ था उस दिन इसके सिर में चोट लगी थी. तो इसका जो सिर है वहाँ पे एक बल्ज आउट हो गया है और इसके आर्म पे डीप कट भी है. और एक बात और याद ला दूँ ये जो सिर पे चोट है इस ये ठीक करने के लिए बाद में इन लोगों को 7 माइनर ऑपरेशंस कराने पड़े थे. 7 ऑपरेशंस के बाद
इसका जो ब्लड क्लॉटिंग था वो ख़त्म हुआ, तो वो सू जो है हम लोगों के पास आई। लेफ्ट साइड ऑफ हर हेड वॉज नाउ वेरी सुलन, उसकी हेड का जो है लेफ्ट जो साइड था वो बहुत ज़्यादा स्वेल कर गया था, एंड हर ब्लैकेंड आइज नैरो टू स्लिट्स, और उसकी आँखें जो कि बड़ी सुंदर थी, बड़ी बड़ी, अभी स्वेलिंग के कारण उसकी आँखें एकदम अंदर घुस गई हैं। शी गेव मी अ कार्ड सी हैड मेड, उसने मुझे अपने हाथ से बनाया हुआ एक कार्ड दिया। यू नो, अब कार्ड में क्या था ध्यान दीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। ऑन द फ्रंट शी हैड ड्रॉन कैरिकेचर्स ऑफ मैरी एंड मी विद द वर्ड्स, कार्ड के फ्रंट साइड में उसने मैरी आई मीन मेरी वाइफ और मेरा कैरिकेचर बना रखा था कार्टून टाइप का, और उस पर लिखा था हियर आर सम फनी पीपल, ये कुछ एक फनी लोग हैं, डिड दे मेक यू लव, क्या इनको देख के आपको हंसी आती है। आई लव्ड अ लॉट एज वेल, आती है ना, मुझे भी बहुत हंसी आई थी, मैं इनको देख के खूब हंसी थी। इनसाइड वाज अ मैसेज, और ये तो बाहर था, अंदर इन द विद इन पेजेस आई मीन विद इन पेज और इनसाइड द पेज वाज रिटन ओ हाउ आई लव यू बोथ, सो दिस कार्ड इज टू से थैंक यू एंड लेट्स होप फॉर द बेस्ट। ये उसने कहा कि उसने बताया कि वो मेरी बेटी थी, तो सी लव्ड अस बोथ आई मीन बोथ आई एंड माई वाइफ, और वो जो कार्ड था वो थैंक यू कर बोलने के लिए दिया गया था, वो क्योंकि जो कुछ एज कैप्टन मैं कर रहा था, एज ए फादर मैं कर रहा था, उस सब के लिए उसने थैंक्स बोला था, एंड लेट्स होप फॉर द बेस्ट, और उसने एक वो किया था कि हम लोग बेस्ट के लिए होप कर सकते हैं, सम हाउ वी हैव टू मेक इट, किसी भी तरीके से हमें बेस्ट तो करना पड़ेगा। और शायद यही बात उस दिन जोनाथन की वो बात, अभी सू की ये बात, इन सब चीज़ों से ही ऑथर एकदम डिसाइड कर लिया कि कुछ भी करेगा वो फाइट करेगा और अपने इन फैमिली मेंबर्स को बचाएगा। सो आई चेक्ड एंड रीचेक्ड माय कैलकुलेशंस, मैंने अपने कैलकुलेशंस को चेक किया, रीचेक किया, वी हैड लॉस्ट आवर मेन कैंपस, यू नो इस पूरे एक्सप्लोजन और जो भी मुश्किलें आई इस दौरान, इस सब के कारण मैं अपना मेन कंपस, हमारा जो मेन कंपस था वो खो गया था, एंड आई वॉज यूजिंग अ स्पेयर कंपस, मेरे पास एक स्पेयर कंपस था, मैं उसी स्पेयर कैंपस से अपना काम चला रहा था, विच हैड नॉट बीन करेक्टेड फॉर मैग्नेटिक वेरिएशंस। इन दिस कैंपस देयर वाज अ प्रॉब्लम, ये जो कंपस था मेरे पास इसकी अपनी एक प्रॉब्लम थी, वो प्रॉब्लम थी कि जो मैग्नेटिक वेरिएशंस होते हैं ना उसमें करेक्ट नहीं था ये। आई मेड एन अलाउंस फॉर दिस, फिलहाल मैंने इसको अलाउ किया, एंड अनदर एस्टिमेट ऑफ द इन्फ्लुएंस ऑफ द वेस्टर्नली करेंट्स विच फ्लो थ्रू दिस पार्ट ऑफ द इंडियन ओशियन, और एक और एस्टिमेट लगाया वेस्टर्नली करेंट्स का प्रभाव क्या पड़ेगा जो कि इंडियन ओशियन के इस हिस्से में फ्लो करती है। अबाउट 2 PM वो सब करने के बाद लगभग 2 बजे दोपहर में आई वेंट ऑन डेक, मैं डेक पे गया, लैरी से कहा कि स्टीयर अ कोर्स ऑफ 185 degrees, मैंने उससे कहा कि एक काम करो 185 degree पे स्टीयर करो, इफ आई वर लकी, बताया मैंने उससे कि इफ आई वर लकी इफ वी वर लकी वी कुड एक्सपेक्ट टू सी द आईलैंड एट अबाउट 5 PM, मैंने उससे बताया एक कन्विक्शन के साथ जो कि मैं फील नहीं कर पा रहा था क्योंकि अभी जितनी भी घटनाएं हो रही थी सब निगेटिव हो रही थी, तो कुछ पॉजिटिविटी का चांस अगर कहीं से पॉजिटिविटी दिखती भी थी तब भी उस पर ट्रस्ट नहीं हो पाता था। दैट इज वाई मैंने बताया एक कन्विक्शन, यद्यप महसूस नहीं किया
बताया कि अगर सब कुछ ठीक रहा, अगर हम लकी रहे तो शाम को 5 उस आइलैंड पे पहुंच जाएंगे। देन विद अ हेवी हार्ट आई वेंट बिलो, और उसके बाद भारी मन से मैं नीचे गया, क्लाइम्ड ऑन माय बंक, अपने बंक पे क्लाइम किया और अमेजिंगली डोज्ड ऑफ और अमेजिंगली नींद आ गई मुझे। सोचो ऐसे टाइम में जबकि मतलब कि जिंदगी मरने को आया है, लाइफ का कोई भरोसा नहीं है, ये गए और सो गए। व्हेन आई वोक अप इट वाज 6 PM, और जब मैंने नींद खोली तो शाम को 6 बज चुके थे, अंधेरा हो रहा था। समझ गया कि हम लोगों ने आइलैंड को मिस कर दिया, एंड विद द सेल वी हैड लेफ्ट, और वो सेल जो हमारे पास बची हुई थी, मुझे पता था कि इस सेल के साथ हम किसी भी कंडीशन में इन वेस्टर्ली विंड्स के साथ बीट नहीं कर सकते। इनका सामना करने के लिए हमारे पास जो सेल्स हैं वो काफी नहीं है। मैं इसी आई वॉज लेइंग ऑन माई बंक थिंकिंग दीज ऑल थिंग्स, आई वॉज टोटली डिसअपॉइंटेड। नरेटर पूरी तरीके से डिसअपॉइंटेड हो गया था। तभी एट दैट मोमेंट अ टाउजल्ड हेड अपीयर्ड बाई माई बंक, तभी उस समय एक टाउजल्ड हेड मीन डिसऑर्डर्ड, जिसके बाल वगैरह ठीक नहीं किए गए, एकदम इसके बाल वगैरह बिखरे हुए, ऐसा एक सिर, इट वॉज अ जोनाथन, अ टाउजल्ड हेड अपीयर्ड एट माई बंक, हमारे बंक पे दिखाई पड़ा। इट वॉज जोनाथन, सू वॉज राइट बिहाइंड हिम, सू उसके ठीक पीछे थी। जोनाथन ने पूछा कैन आई हैव अ हग, क्या मुझे एक हग मिलेगा? तो मैंने पूछा क्यों, क्या हो गया, व्हाई एम आई गेटिंग द हग नाउ, मुझे मैं आखिर हग क्यों पा रहा हूं? बिकॉज मुझे लग रहा था कि आई हैड नॉट डन एनीथिंग ग्रेट, मुझे तो कुछ मैंने तो कुछ अच्छा मैं तो कुछ अच्छा कर नहीं पाया हूं, जो कंडीशन थी वो डिस्पेरेट बनी हुई है, आइलैंड निश्चित तौर से मिस कर दिए हम, क्योंकि 6 बज गए, जो हमारा कंक्लूशन था अकॉर्डिंग टू दैट बाई 5 PM वी वर गोइंग टू रीच आइल एम्स्टर्डम, तो अभी तो कोई चांस नहीं है। तो मैंने क्या ऐसा अच्छा कर दिया? तो सन जॉन ने कहा बिकॉज यू आर द बेस्ट डैडी इन द होल वर्ल्ड, पहली बात तो ये कि आप इस पूरी दुनिया के बेस्ट डैडी हैं, और दूसरी बात एंड द बेस्ट कैप्टन टू, आप सबसे अच्छे कैप्टन भी हैं। तो मैंने कहा नहीं जॉन, आई एम सॉरी, नो जॉन, आई एम रियली सॉरी, टुडे आई एम नॉट द बेस्ट कैप्टन, टुडे आई गॉट फेल्ड इन माय कन्विक्शन, व्हाटएवर कन्विक्शन आई हैड मेड, व्हाटएवर हमलाना कन्विक्शन था कि अगर हम 45 डिग्रीज पे स्टीयर करेंगे तो हम पहुंच जाएंगे शाम को 5 बजे तक, उसमें तो हम फ्लॉप हो गए, आई कुड नॉट रीच ओवर देयर। तो आज मैं बेस्ट डैडी नहीं, ना तो मैं बेस्ट कैप्टन हूँ और ना ही तो बेस्ट डैडी, क्योंकि शायद हम आप लोगों को बचा नहीं पाएंगे। यद्यपि ये बात उसने अपने बेटे से कही नहीं। वाई यू मस्ट बी सेड सू इन अ मैटर ऑफ फैक्ट वाइज, वो एक मैटर ऑफ फैक्ट वाइज में कही, अरे ऐसा नहीं है, आप निश्चित तौर से हैं, यू फाउंड द आइलैंड, पता है आपका कन्विक्शन सही था, आप आइलैंड पा लिए हैं। ओ गॉड, आई शाउटेड, व्हाट, यस यस, यू हैव फाउंड द आइलैंड, इट्स आउट देयर इन फ्रंट ऑफ अस, हमारे ठीक सामने है वो आइलैंड, कोरस्ट, वो सबके सब कोरस्ट किए, एज बिग एज अ बैटल शिप, यद्यपि उसकी साइज एक बैटल शिप के साइज की है, लेकिन वो हमारे सामने,
Bopri, I rushed on deck and gazed with relief at the stark outline of Isle Amsterdam. मैं दौड़ के गया डेक पे और जो मेरे सामने अपने सामने देखा उसको देख के बहुत से ज़्यादा रिलीफ मिला. आइल एम्स्टर्डम की स्टार्क आउटलाइन हमें दिखाई पड़ रही थी. इट वॉज ओनली अ ब्लीक पीस ऑफ वोल्केनिक रॉक विद लिटिल वेजिटेशन. ये जो आइल एम्स्टर्डम है ये एक ब्लीक पीस है वोल्केनिक रॉक का. इसमें वेजिटेशन बहुत कम है, ज्यादा पेड़ पौधे नहीं है. लेकिन दो इट वॉज अ ब्लीक पीस डिस्पाइट ऑफ दैट एट दैट टाइम, उस समय हमको ये दुनिया का सबसे सुंदर आइलैंड लग रहा था. इट सीम टू मी द मोस्ट ब्यूटिफुल आइलैंड इन होल वर्ल्ड. सो वी एंकर्ड ऑफशोर फॉर द नाइट. वहां किनारे तक पहुंच के हम लोगों ने उस रात के लिए एंकर किया. नेक्स्ट मॉर्निंग उस आइलैंड के 28 इनहैबिटेंट्स ने हम सबको चीयर किया और हम लोगों को वहां पे अशोर करने में हमारी हेल्प की. दे ऑल 28 इनहैबिटेंट्स ऑफ द आइलैंड चीयर्ड अस, दे हेल्प्ड अस अशोर. उन लोगों ने हमें अपने शिप से बाहर निकल के वहाँ पे जो है आइल एम्स्टर्डम पे पहुँचने में हेल्प किए. देयर वर 28 इनहैबिटेंट्स एट दैट टाइम ऑन दैट आइलैंड. विद लैंड अंडर माय फीट अगेन, एक बार फिर से हमारे पैरों के नीचे जमीन थी. एंड व्हेन आई फाउंड द लैंड वंस अगेन अंडर माय फीट, माय थॉट्स वर फुल ऑफ लैरी एंड हर्बी. मैं उन ढेर सारे उन सभी लोगों के बारे में सोच रहा था. सबसे पहली सोच, माय फर्स्ट थॉट वर रिगार्डिंग लैरी एंड हर्बी. कितने चीयरफुल हैं वो, कितने ऑप्टिमिस्टिक हैं. डायरेस्ट स्ट्रेस में भी वो कभी पैसिमिस्टिक नहीं हुए, कभी निराश नहीं हुए. कभी उनके मुंह से ये नहीं आया कि हम लोग नहीं बचेंगे, नहीं, लगे रहे वो काम पे. एंड ऑफ मैरी, और मैं सोच रहा था मैरी के बारे में, हु स्टेड एट द व्हील फॉर ऑल दोज क्रूशियल आवर्स, जो कि उन सभी क्रूशियल आवर्स में व्हील पे डटी रही. मोस्ट ऑफ ऑल आई थॉट ऑफ अ 7-year-old girl. सबसे ज्यादा चीज, सबसे ज्यादा मैं अपने 7 साल की बेटी के बारे में सोच रहा था. हु डिड नॉट वॉन्ट अस टू वरी अबाउट अ हेड इंजरी, जिसने कि अपनी हेड इंजरी को लेके हमको चिंतित करने का प्रयास नहीं किया. कितनी गहरी चोट है उसने बताया नहीं हमको. वी सब्सिक्वेंटली टुक 6 minor operations टू रिमूव अ रिकरिंग ब्लड क्लॉट बिटवीन हिज स्किन एंड स्कल, जो कि वहां की ब्लड क्लॉटिंग को हटाने के लिए इसकी नॉर्मल स्किन के बीच जो थे 6 minor operations हुए थे, तब जाके ब्लड क्लॉटिंग रिमूव हो पाई थी. और फिर सबसे ज्यादा माय थॉट वाज फुल ऑफ अ 6-year-old boy, वो 6 साल का छोटू जोनाथन बेटा मेरा, हु वाज नॉट अफ्रेड टू डाई, जिसको कि मरने से डर नहीं लगता. सो मैं इन सब के बारे में सोच रहा था. सो स्टूडेंट्स, इन दिस पे टुडे वी हैव फिनिश्ड दिस चैप्टर. वी शैल मीट अगेन विद अ न्यू चैप्टर फ्रॉम आवर सिलेबस बाय दैट टाइम. थैंक यू, हैव अ नाइस डे.